हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका होप नेचर क्योर में। आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। खांसी एक आम स्वास्थ्य समस्या है। यह वायरल इन्फेक्शन की वजह से होती है। जुकाम, फ्लू, धूम्रपान और कई बार किसी गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं के कारण भी खांसी होती है। एक्यूप्रेशर में खांसी का बहुत अच्छा पॉइंट है। आइए जानेंगे वो पॉइंट कौन से। आएंगे हम अपने हाथ में आगे की तरफ मिडिल फिंगर का मिडिल जॉइंट से स्लाइटली ऊपर की तरफ बिल्कुल बीचों बीच हमारा ये पॉइंट है। ये देख लीजिए, ये दिख रहा है। इस पॉइंट का नाम है LI7। अब लेंगे हम पेपर टेप और लगाएंगे उस पर एक मेथी का दाना। ये देख लीजिए इस तरीके से, और हमने जो हमारा पॉइंट बताया है उसी जगह पर हम इसे चिपका लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हमारा जो दूसरा पॉइंट है वो आएंगे हम अपने थंब में आगे की तरफ। थंब में ऊपर से बिल्कुल एक सीधी लाइन खींचेंगे। ये देखिए ऊपर से बिल्कुल एक सीधी लाइन खींचेंगे तो ये लाइन बिल्कुल आखिरी कट पे आके बिल्कुल बीचों बीच हमारा ये पॉइंट है। इस पॉइंट का नाम है CV22। यहाँ भी हम लेंगे एक पेपर टेप और लगाएंगे उस पर एक मेथी का दाना। ये देखिए इस तरीके से, और हम अपने पॉइंट पर इसे भी चिपका देंगे। अगर खांसी बहुत ज़्यादा पुरानी हो तो उसके लिए क्या करना है। आएंगे हम अपने हाथ में आगे की तरफ मिडिल फिंगर का अपर जॉइंट के बिल्कुल ऊपर ही बीचों बीच हमारा ये पॉइंट है। ये देखिए इस पॉइंट का नाम है SP5। यहाँ भी हम लेंगे एक पेपर टेप और लगाएंगे उस पर एक मेथी का दाना और अपने पॉइंट पर चिपका देंगे। ये देख लीजिए इस तरीके से, ठीक है। आपको इसे कम से कम 8 से 10 घंटे के लिए लगाकर रखना है, और तब तक लगाना है जब तक कि आपका समस्या खत्म नहीं हो जाता है। अगर आपके पास स्टार मैग्नेट है, देखिए इस तरीके से ये स्टार मैग्नेट होते हैं। एक तरफ से ये नुकीले होते हैं और एक तरफ से ये प्लेन होते हैं। ये आपको किसी भी एक्यूप्रेशर की शॉप में इजीली मिल जाएंगे। अगर नहीं मिलते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाकर खरीद सकते हैं। अगर आप मेथी दाना लगा रहे हैं तो आपको इसे थोड़ी थोड़ी देर में प्रेशर देना होगा, और अगर आप स्टार मैग्नेट लगा रहे हैं तो आपको इसे प्रेशर देने की ज़रूरत नहीं है। आइए अब जानते हैं कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में। 1 कप पानी ले लीजिए, 1 चम्मच हल्दी पाउडर ले लीजिए और 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर ले लीजिए। तीनों को आपस में मिलाकर 5 से 7 मिनट के लिए उबाल लीजिए। उबालने के बाद इस पानी को आप छान लीजिए। इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर जब ये थोड़ा गुनगुना रह जाए तो आपको इसे पीना है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, और अगर आपकी भी कोई समस्या है तो आप नीचे कमेंट में हमें बता सकते हैं। हम उस पर भी कोशिश करेंगे वीडियो बनाने की। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।